नमस्कार, मैं हूं देव कुमार मलिक, DK मलिक। गोवा फ्लाइंग क्लब में आपका स्वागत। जलन। Welcome to the professional sound check. In 3 frequency. Kick frequency. Preparing sound check. Checking high. जलन। वो दो थे और तुम तीन, फिर भी वापस आ गए खाली हाथ। क्या समझ कर आए कि सरदार बहुत खुश होगा, शाबाशी देगा क्यों? जलन। जलन। मैं इधर का मैनेजर हूँ, नटवर झुनझुनवाला। आप कुछ भी बोलो, ये नहीं सुनने वाला। कैसे नहीं सुनने वाला? मैं इसको सुनता कर दूंगा। क्या जबा जबा? तू मेरी बात सुनेगा कि नहीं? दिखाऊं अपने हाथ की गर्मी? ये तो बिल्कुल ठंडा है। मैं तुम दोनों को दिखाता हूँ, दोनों को दिखाता हूँ। तुम कहाँ जा रहे? तुमने तो बोला कुछ दिखाता हूँ। क्या बात है? ये अब तो हमें दिखा रहा था। नहीं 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 मैम साहब। कौन सी कंपनी का स्पीकर लगाए हो बताओ? आज मांग कर लाए हो ना, सब पता चलता है। मांग मांग कर बजाते हो ना। जलन। जलन। मेरा नाम ही काफी है लोगों के पसीने छुड़ाने के लिए। JSD. पीने की कैपेसिटी, जीने की स्ट्रेंथ, अकाउंट का बैलेंस और नाम का खौफ जलन। कभी भी कम नहीं होना चाहिए। सुबह की पहली लोकल से लेकर रात की आखिरी बोतल तक हर आदमी की जुबान पर सिर्फ एक ही नाम होना चाहिए। जलन। साउंड ढाका।